Hi friends, welcome back to CM Design. So today I come with a new tutorial and it is all about the split mold design and its calculation. In this tutorial I will design a complete split mold with two slider, as you can see. But here I am not using any angular pin. I am design this thing with a different way. I will tell you how to design those things. And one more thing, when I come across to my comment section, I encounter new comment to start my tutorial with English instead of Hindi. So I decided to start with English as you insisted. So don't worry Hindi listener, it will be like Anglo Hindi tutorial. So let's get started. As you can see in my screen, it's a complete split mold design. So in the very first beginning, I want to clear some doubts about split mold before entering into this video. So basically, what is split mold? The split mold is a mold, those cavity, as you can see, those cavity is formed by two or more parts. These are the two parts, as you can see. Those cavity will be formed more than two parts, as you can see. That's called split mold. Here we will discuss about the split mold, its applications, slider considerations, slider angle calculation, what is finger cam, hydraulic and pneumatic cylinder, and its uses. When I come close to my parts, its part has two lifter, as you can see. Its component has two lifter. But here we will eliminate this lifter part. We will only consider two slider. In the very next video, we will design a lifter and how lifter will be calculated, how much angle we will take, and we calculated all these things and design the lifter part. But in this tutorial, we cover this only slider part. Okay, so without making any delay, let's get started the video. So here I have a model. First of all, I'll do the shrinkage. Now go to scale body. I'll do it manually, okay? So first of all, I will go to scale body. Here I'm selecting the model. And now I'm doing it from the centroid, okay? So I will use the material of ABS. The ABS shrinkage is 1.006, okay? I've done the shrinkage. Now I'll do one thing. First of all, you have to check which side you have the Ipsar. These are from this side. So you have to split like both two part in the opposite direction. So what I'll do, I will first of all I'll make it two cavity. Go and select the object. I will take 50 mm as a distance of 50 mm. Alright. First of all, I will copy it. Then I move this. Now, Control T, select the object. Select this one and give the mirror direction, opposite direction. Again, same as 50, but here I will do move body. Okay, so I have done. Now what will I do? First of all, I will create the core cavity. I will make an insert. Here I will do like 1 cavity. Let me check this first part first. Actually there is a lifter on both sides, so I eliminated this part, lifter part. Okay, fine. Now I'll use, go to surface, offset surface. I'll use here, making a zero offset value, and I will use this tangent body. All right so I have used tangent body. I'm selecting this tangent body. Now I'll select this one. First of all, make it okay. All right now what I'll do, now select offset here.
Just select this body. Manually I select all the internal part. Till then I resume my video. Like this, you have to select this part. You have to select up to here. Okay, you have to select up to here. That will be my parting line. जहां तक हो सिलेक्ट कर लो आप. These are not tangent faces. You have to select those tangent faces. All right. And make sure that you have selected all the faces. ओके तो यहाँ मैंने सिलेक्ट कर लिया था बट गड़बड़ी हो गई. मैं वीडियो को पॉज कर लेता हूँ, तब तक आप देख लो सबको मैं कैसे सिलेक्ट कर लेता हूँ. सी आई हैव सिलेक्टेड दो सरफेसेस. नाउ आई विल हाइड दिस पार्ट एंड लेट मी चेक. यस ऑल सरफेस आर कनेक्टेड. तो आपको देखना यह है कि सारे सरफेस कनेक्ट है कि नहीं. ओके इफ एनीथिंग लेफ्ट क्लिक ऑन द ऑफसेट सरफेस एंड यू कैन सिलेक्ट दिस पार्ट मैन्युअली ऑल्सो. ओके ऑल राइट. मैं इसको हाइड कर दे रहा हूं क्योंकि मैं इसमें इंसर्ट बनाऊंगा. ओके तो बेसिकली देखना यह है, मैं पार्ट को ले आता हूं एक बार. ठीक है यहां पे आपको लगाना पड़ेगा क्योंकि इसका सरफेस अलग है. क्योंकि ये अगर आप में इसमें सरफेस नहीं लगाओगे, इफ यू डू नॉट ऐड एनी सरफेस दैट विल बी योर अंडरकट. सो आई हैव टू गो फ्रॉम हियर, आई हैव टू सिलेक्ट दिस सरफेस ऑल्सो. ओके क्योंकि आपका बाद में ये अंडरकट बन जाएगा. ऑलराइट तो मुझे अंडरकट नहीं बनाना है. हमने सिलेक्टेड दो सरफेस. मेक श्योर दैट यू हैव सिलेक्टेड ऑल द सरफेस इन फ्रॉम द इंटरनल सरफेसेस. तो हमने सिलेक्ट कर लिया यहाँ पे जो जो है आप देख लो. ओके ठीक है तो आपको भी करना क्या है, अब इसको पैच लगाना है. ठीक है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे बाउंडेड प्लेन लगा लूंगा. मैं बहुत तरीका होता है, धीरे धीरे आप देखोगे कैसे लगाना है. ठीक है और जिसको भी पूरा तरीका सीखना है वो जुड़ सकते हैं मेरे से. तो मैं इसको क्लोज कर दे रहा हूँ यहाँ पे, तो इसको भी मैं क्लोज कर दे रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसको भी क्लोज कर दे रहा हूँ. ठीक है तो मैं तीनों को क्लोज कर दिया यहाँ पे एज यू कैन सी. नाउ मैं पार्ट ले आता हूं. ठीक है तो मैं यहाँ पे पार्ट लिया, देख पा रहे हो आप. हाइड दिस पार्ट. व्हाट विल आई डू, आई विल ऐड. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी चेक हाउ मच वैल्यू आई हैव एडेड. गो टू मेजर एंड चेक how much value you have added. I have added like 13 mm. Okay now go and extend this curve, extend it. I will extend up to 20 mm, let's say 15 mm. I will extend it and make it connected curve. Okay all right now do one thing. Add a boundary plane. I have connected and use the sieve command and check whether your all surface is converted to a solid body or not. Yes, I have checked my surface are converted as to solid body. Okay. So now do one thing. Go to here and select from here and make a rectangle from of your center. Not selecting the center. First of all you have to find the center also. Okay I'm assuming it center and making it center line. Now do one thing, go make a center line
let's say 80 tab 80. Okay, use some fillet command. Say 15 mm of fillet. By this one we could do the fillet. Actually I'm making an insert. मुझे यहाँ पे एक इंसर्ट बनाना है, ठीक है, तो मैं इसको कट कर देता हूँ और यहाँ से एग्जिट करके इसको मैं एक्सट्रूड कर देता हूँ. हाउ मच, लेट्स से 20 mm. ओके, और यू कैन से 15 mm. 15 mm इज ओके एंड आई एम एडिंग इट इन टू ए सॉलिड बॉडी, सो डू अ यूनिट ऑल्सो. ओके, नाउ योर इंसर्ट इज रेडी. गो टू शेयर, डू वन थिंग. Go first of all and give the color to this one and make it as a tree component tree. Now here is your insert and here is your part. Okay. All right. Now you can see. Now do one thing. Also drop this other part also. You have to give the drop part, select this stationary plate and select this special, make it tangent and do the some amount of drop, let's say 3 mm of drop you can add here. Okay, I'll do the same thing in here. So till then main video ko pause kar leta hu aur main jo yahan pe jo hai wahan pe bhi bana lunga ye cheeze, theek hai, fir main aapki split banana sikhata hu. As you can see I have created two insert. तो यहाँ पे मैंने दो इंसर्ट बना लिए है, है ना. अब जो है इसकी मैं पहले स्प्लिट बनाऊंगा, फिर इसकी जो है मैं कैविटी प्लेट बनाऊंगा, ठीक है. देखो किस तरीके से बनाता हूँ. तो सबसे पहले जो है मैं स्केच बनाऊंगा, ठीक है. तो जो लोग हिंदी में चाहते हैं तो मैं हिंदी भी बोल रहा हूँ, इंग्लिश भी बोल रहा हूँ, बट वी कैन कंटिन्यू. ऑलराइट, now I'll take a sketch from here, from this plane, not this plane, I'll take it from for here in this plane and do extrude. Okay, so I'm making a sketch from here. Okay, I will create the sketch. Till then I pause my video. As you can see I have created my sketch. Now exit and extrude. Don't do unit. This file I will need to extrude it, and to extrude it up to 130 mm, then I will do the same for from this side. So I'm making it 130 approximately, let's say 85 mm I will take here. Okay, similarly I'll do the subtract from here also. Now do one thing, go subtract, select this part and from this part. Okay, I'll do the subtract. Similarly select this part and from here select this part and do the subtract, this part and this part, this part and this part. All right, now I'm hiding this object. Okay, I'm hiding this object and do one thing, select the control J or you have select kar do isko and isko aap layer pe dal do. The 100 layer will be my waste layer. Now go to control L and do hide this thing. As you can see my split has been created. I'm hiding this thing only. Now control shift K, सबको select कर लो. Okay, do the mirror. Control T or you can directly use the mirror command also. We'll use the mirror mirror geometry. Select this one, specify the plane. Okay, associate copy set will be the off. इसको off कर लेना, नहीं तो ये सारे alignment आ जाएंगे इसमें. Okay, तो ये आपकी जो है बन गया है, ठीक है.
अब हमें जो है इसकी ऊपर की प्लेट बनाना है और यहाँ पे चैम्फर लगाना है। बताऊंगा मैं कितना लगाना है, क्या लगाना है, ठीक है। तो स्प्लिट जो है हमने बना लिया है ना, ठीक है। अब देखो, अब नाउ आई डू द चैम्फर एंड सिलेक्ट हियर, गो टू ऑफसेट एंड वैल्यू एंड विल टेक इट 25 mm, ठीक है। यहाँ पे 25 mm का ऑफसेट मान लो, बहुत सही, ठीक है। तो मैंने इसको ऑफसेट मान लिया और इसको मैं फाइल को मैं सेव कर लेता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या करना है हम बताएंगे आगे आपको। तो मैं इसको तब तक लेयर पे डाल लेता हूँ, तो मैं इसको लेयर पे डाल लूंगा 5, और इसको मैं कलर डाल लेता हूँ थोड़ा सा, जैसे ये वाले में कलर डाल लेता हूँ इसमें, ओके। अब जो है हम इसकी नीचे वाली प्लेट बनाएंगे और वो लेयर प्लेट बनाएंगे, फिर हम इसकी काम करेंगे, ठीक है। तो ठीक है, अभी हम जो है यहाँ एक स्केच ले लेंगे इस पीओ पर। तो मैं यहाँ पे जाके एक स्केच ले लेता हूँ। एक्चुअली मुझे एक्सट्रूड ही करना है, तो बेसिकली मैं वही करूँगा, ठीक है। इसके ऊपर मुझे एक स्केच बनाना है। ये जो आपके जो ब्लॉक बनाए इससे ज़्यादा होंगे, इट विल बी योर ग्रेटर देन योर ब्लॉक, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सेंटर रेक्टेंगुलर बना रहा हूँ, कुछ इस तरीके से होंगे, 252 एंड कर लो इसको 352, ओके। तो मैं इसकी ऐसे स्केच बना लेता हूँ, जो मैं तब तक स्केच बना लेता हूँ, ठीक है, ओके। तो स्केच देख लो, मैंने 330 का कर लिया है, ठीक है। तो थोड़ा हम इसको बड़ा कर लेता हूँ मैं, थोड़ा बड़ा इन द सेंस, क्योंकि यहाँ पे जो हम प्लेट लेंगे तो इसमें भी सीएनसी भी होंगे, तो हम थोड़ा बड़ा लेंगे प्लेट, ठीक है। तो एक्यूरेट नहीं लेंगे, थोड़ा ज़्यादा ही लेना है, लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था। तो मैं इसको कर दूंगा 2, 3, 4, 6 mm का हम सैंपल वो करेंगे, मशीनिंग करेंगे, और 3, 5, 4, ठीक है। अब इसको मैं जो है एक्सट्रूड कर देता हूँ, इसको मैं एक्सट्रूड कर दूंगा 62, ठीक है। 35 का मैं इसको एक्सट्रूड कर दे रहा हूँ फिलहाल के लिए, अभी के लिए कोई मैं इसके ऊपर ऑपरेशन वगैरह नहीं किया हूँ, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। अब नीचे जो है हम इसको करेंगे, देखो आप कैसे काम करना है इसके ऊपर भी, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है इसके ऊपर काम, ठीक है। तो अब जो है हम लेट्स से इसको मैं कितना एमएम किया हूँ, 35, मैं इसको 40 mm करूंगा, कि नीचे से मुझे थोड़ा माइनस करना होगा, तो प्लेट थोड़ा मोटा रखूंगा मैं। तो देख लो आप, यहाँ पे कोई इम्प्रेशन नहीं है ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाके सबसे पहले इसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यहाँ से ये बॉडी को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, कीप टू ऑन रखना है, यहाँ से हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। अब मैं इसकी जो है सेक्शन काट के दिखा रहा हूँ क्या करना है आपको, ऑलराइट। अब देख पा रहे हो सेक्शन में क्या करना है, यहाँ पे जो है ये अप टू रिप्लेस करेंगे हम, ठीक है। सब्सट्रैक्ट जो है मैंने पहले कर दिया, कोई बात नहीं, अब देख लो कैसे करना है, बाद में इसको हटा देंगे वहां से। रिप्लेस फेस, इस फेस को हम रिप्लेस कर देंगे कहाँ तक, यहाँ तक, ठीक है। अब देख पा रहे हो ये रिप्लेस हो गया है, इस फेस को हम रिप्लेस कर देंगे, ये भी एक तरीका है। अब देख लो काम काम का है आपका भी ये, क्योंकि ऑलरेडी मैंने सब्सट्रैक्ट कर दिया है, अगर नहीं करता तो पूरी जो पूरी प्लान है एक साथ वो नीचे नीचे तक आ जाते, ये ऑलरेडी सब्सट्रैक्ट है, इसीलिए मैं इसको, इसका जो अंदर गैप है वो हमको एक्चुअली क्या करना है, इसको फिल करना है, ठीक है। आई गेस और गैप नहीं होना चाहिए, इतना ही होगा, इस तरीके से हम जो है इसको फिल कर लेंगे, ठीक है। अब जाओ व्यू में जाके इसको हटा लेते हैं हम पहले, तो इसको अगर आपको रोटेट करना है तो आप ऑफसेट करके रोटेट कर सकते हो। एज यू कैन सी आई हैव कंप्लीटेड, नाउ हम देखते हैं इसमें क्या आ रहा है। तो मैं इसको हाइड कर देता हूँ, और ये जो पार्ट है इसको मैं हाइड कर दे रहा हूँ दोनों को। अब जो है इसके ऊपर की वाली प्लेट है इसको हम ले आते हैं, जो इसकी ऊपर वाली प्लेट है हम इसको ले आएंगे, देख लो आप, जैसा मैं चाहता था वैसा ही मिल गया है।
ओके। और इसकी आप इंसर्ट को लेकर देख लो एक बार, इंसर्ट भी आप देख जाओगे कि ये ऊपर तक नीचे के निकला हुआ है ना। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, उसकी दोनों हम बना लेंगे। तो मैं इसको सबको लेयर पे डाल दूंगा अभी के लिए। ठीक है, तो इसको मैं कलर पे डाल देता हूँ, ये जो मेरा प्लेट रहेंगे इसको मैं अलग से कलर डाल लूंगा। यहाँ पे इसको मैं डाल दूंगा ये थोड़ा डार्क से खाकी कलर में डाल दूंगा। ठीक है, और जितना भी स्केच है मेरा, स्केच को मैं डाल दूंगा लेयर पे। तो यहाँ पे मैं जाके कार्ब ले लूंगा और इसको भी मैं लेयर पे डाल लूंगा। ठीक है, तो देखना वीडियो को पूरा, नया बहुत मिलने वाला है, अगर नया मिलते तो लाइक कर देना। ठीक है, तो ये मेरा जो है बन गया है। अभी यहाँ पे मुझे रिब काटना है, क्योंकि यहाँ पे दिखाएंगे क्यों काटना है। ठीक है, तो देखो अब मैं नीचे की प्लेट बना लूंगा, फिर जो है मैं इसकी साइड वाली काम करूंगा। ठीक है, ठीक है, तो मैं अभी एक काम करूंगा, यहाँ से मैं एक स्केच लूंगा इसके ऊपर जो है, जैसे देखना ये है, देखो यहाँ पे ये लाई कर रहा है मेरा, तो मैं ये वाली प्लेन पे एक स्केच लूंगा। ठीक है, तो अभी करना ये है, मैं इसको जो है प्रोजेक्ट कर दूंगा यहाँ से। थोड़ा आपको देखने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, मैं समझा दूंगा कैसे बनाना है इसको। ठीक है, अब इसको जो है मैं एक्सट्रूड कर दूंगा रिवर्स डायरेक्शन। तो इसको थोड़ा ज्यादा एक्सट्रूड करना होगा, क्योंकि यहाँ पे आपकी इन्हें वो भी आएंगे। लेट्स से मैं 1 mm का कर रहा हूँ यहाँ पे, डन। अब देखो इसको जो है हम स्प्लिट करेंगे। ठीक है, तो इसको हम स्प्लिट करेंगे। अभी मेरे लिए प्रोडक्ट को हटा दे रहा हूँ। ठीक है, आप देख लो यहाँ पे, ऐसे देख सकते हो आप कितना करना है, कितना क्या करना है आपको। तो मैं ये जो पार्ट है इसको मैं स्प्लिट कर दूंगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले जो है स्प्लिट बोर्ड यूज करूंगा, क्यों करना है मैं दिखाऊंगा आपको। ठीक है, और जो कर्व होंगे मेरा, ये कर्व होंगे। डन। यहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, हम स्केच बना ही लेंगे यहाँ पे स्प्लिट करने से पहले, अगर आपको ढूंढना ये है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे स्केच लेके इसको मैंने बना दिया है। अब जो है इसको मैं स्प्लिट कर दूंगा। ठीक है, तो इसको मैं स्प्लिट कर देता हूँ, देख रहे हो आप स्प्लिट हो गया है। ठीक है, तो ये स्प्लिट हो गई, तो मैं इसको दिखा देता हूँ एक बार आपको, ये जो ऑब्जेक्ट मेरा स्प्लिट हो गई। ठीक है, तो अब इसको जो है मैं लेयर पे डाल दूंगा, इसको हम जो है लेयर पे डाल देंगे 100 में। ठीक है, और कंट्रोल शिफ्ट के दबा के मैं बाकी का जो पार्ट है वो भी ले आऊंगा। ठीक है, तो ये मुझे आज का जो इंसर्ट है आप वो भी ले आओ। ओके, अब यहाँ पे जो मैंने प्रोजेक्ट किया था, तो वहां के लाइन आ रहे हैं, उसको भी ठीक कर लेते हैं। इसको मैं डिलीट कैसे कर दूंगा तो ठीक हो जाएंगे। मैं करके दिखाता हूँ आपको कैसे करना है, यहाँ पे देख लो, मैं एक करके दिखाता हूँ, बाकी आपको दिखा देता हूँ। वेट, या डिलीट या रिप्लेस कर लो, कनेक्टेड हो रखा है। सॉरी, ये ऑप्शन रिप्लेस स्पेस टेंजेंट हो रखा है, इसको सिंगल कर दो आप, उसके साथ ये हटा दो। तो इसको मैं कर लेता सबसे पहले। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसको रिप्लेस कर दिया है सारे को। अब आप देख पा रहे हो यहाँ पे इसको मैंने बना दिया है। अब दोस्तों इसमें मुझे एक स्ट्रिप लगाना है, स्ट्रिप इन द सेंस मुझे ये लगाना है। पहले इसको मैं लेयर पे डाल लेता हूँ, तो इसको मैं थोड़ा डार्क कलर पे डालूंगा, जैसे ये वाला कलर, और इसको मैं कर दूंगा 8 layer। इसको हम रीसेगमेंट करेंगे, इसको मैं एक बार दिखा देता हूँ सारे मॉडल को आपको। ठीक है, अब यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट आएंगे हम बताएंगे उसको कैसे ठीक करना है इसको। इसके यहाँ पे एक और आएंगे ब्लॉक आएंगे स्लाइडर, में बताऊंगा कि इसको क्या क्या कहते हैं, फोटो के साथ में दिखा के बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ब्लॉक बनाना चाह रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं स्ट्रिप काटूंगा, तो सबसे उसके पहले मैं लोकेटिंग रिंग वगैरह बना लेता हूँ। लोकेटिंग रिंग वगैरह बनाना मैंने ऑलरेडी आपको सिखाया है, तो मैं इसमें नहीं बता रहा हूँ, इसको मैं डायरेक्ट बना रहा हूँ। ठीक है, देखो मैं कैसे बना रहा हूँ इसको। एज यू कैन सी आई हैव क्रिएटेड द गाइड पिलर गाइड बुश। हमेशा आपको याद ये रखना है, जब भी गाइड पिलर गाइड बुश रखोगे ना, थोड़ा सा ऊपर से 2-3 mm की गैप होती है। तो यहाँ पे भी देख रहे हो, मैं यहाँ पे 2-3 mm की गैप रखा हूँ, बोथ साइड, यहाँ पे भी होगा ऊपर भी होगा। तो इस तरीके से हम गाइड पिलर गाइड बुश बना लेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको गाइड पिलर गाइड बुश बनाना है। अब जो है हम थोड़ा आगे का काम करेंगे, देखो मैं इसमें क्या करता हूँ।
अभी हमें यहाँ पे एक स्ट्रिप बनाना है जिसमें ये आपकी जो दो ब्लॉक है जिसमें ये स्लाइड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे इस तरीके से बनाना है कि ये बाहर निकले ना और यहाँ पे ये होल्ड हो जाए, ठीक है। तो हम इस तरीके से यहाँ पे दो पहले जो मैं ब्लॉक बनाऊंगा, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे एक स्केच ले लूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक ब्लॉक बना रहा हूँ, देखो मैं किस तरीके से बना रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं 2 पॉइंट रेक्टेंगल ले रहा हूँ, अच्छे 10 और ये आप कर दो 8 का, ठीक है 10 8 का कर दिया मैंने। इसको मैं मिरर मार दूंगा अभी, तो इसको मैं थोड़ा सा जो है बड़ा देता हूँ, इसको मैं 10 का कर देता हूँ और मैं इसको सी दबा के पॉइंट को ये वाला लेके मैं ये वाली पॉइंट को इस लाइन के इक्वल ले आऊंगा, ठीक है। इसको मैं मिरर कर दूंगा, मिरर कर्व। तो यहाँ पे सिंगल के जगह कनेक्टेड कर दो आप और यहाँ पे सेंटर लाइन अब मिरर कर दो, ठीक है। अब इसको हम जो है एक्सट्रूड कर देंगे सिंपली, ये जो एक्सट्रूड करोगे आप यहां से पूरी करोगे, ठीक है ना, 34 mm जो है मेरा पता है, तो मैं इसको मिरर कर दिया है। अब बेसिकली ये जो ब्लॉक है थोड़ा हम अंदर की तरफ लाएंगे क्योंकि मुझे यहाँ पे जो है स्क्रू लगाना है बेसिकली, ठीक है। तो मैं जो है इसको ऑफसेट कर लेता हूँ थोड़ा, ठीक है। तो इसको मैं 5 mm का ऑफसेट कर लेता हूँ बोथ साइड, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पे जो है क्या लगाना है, स्क्रू लगाना है कि यहाँ से वो निकले ना, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको जब भी लगाओगे, तो प्यास की जगह 8 भी लगा सकते हो। तो मैं इसको 8 mm कर देता हूँ, थोड़ा ज़्यादा हो गई, 7 mm अप्रोक्सीमेटली मैं रख दूंगा, ठीक है। इसका कोई ऐसा स्टैंडर्ड नहीं है, बस आपको ये रहता है तो आपको पता होना चाहिए जब भी बनाओगे आप। तो मैं इसको सब्सट्रैक्ट कर दूंगा यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ सब्सट्रैक्ट। सिमिलरली मैं सबको यहाँ से सब्सट्रैक्ट कर दूंगा, फिर उसके बाद जो है इस ब्लॉक से भी इसको सब्सट्रैक्ट करना होगा क्योंकि बेसिकली ये यहाँ पे आपकी बच जाएंगे यहाँ से, ठीक है। तो ये आपकी दो स्ट्रिप बन गई है, इसके अंदर ये जो है अप एंड डाउन होंगे। तो इसको मैं अलग अलग थोड़ा शार्प कर देता हूँ, इसको व्हाइट कलर में डाल देता हूँ इसको मैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम बोल्टिंग करेंगे, दिखाऊंगा मैं बोल्ट कैसे करना है और कहाँ पे करना है। बोल्ट हम यहाँ पे करेंगे। इसको बनाने का तरीका का रीजन, मेन रीजन ये है कि ये बाहर ना निकल आए, ठीक है। जो मेरा ये कॉम्पोनेंट है ये ऊपर ना निकल जाए, ठीक है, क्योंकि ये इसके अंदर इसको स्लाइड करना है, ठीक है। इसको आप आगे और बढ़ा सकते हो, अगर आप चाहते हो तो इसको आप आगे बढ़ा सकते हो, ऐसा कुछ वो नहीं है। जैसे हमने कितना mm बढ़ाया, यहाँ पे एक बार मेजरमेंट कर लेता हूँ मैं, फोर एम एम बहुत कम है, इसको हम जो है अप्रोक्सीमेटली 8 mm के अप्रोक्सीमेट लाएंगे। तो इसको मैं ऑफसेट कर लेता हूँ, ठीक है, 4 mm के अप्रोक्सीमेटली और ऑफसेट कर दूंगा मैं इसको, ठीक है। और जो ये ऑफसेट किया हो आपने, इसको जो है इस ऑफसेट को इन दोनों सब्सट्रेट के आगे ले जाओ, ठीक है, तो ये सब्सट्रेट हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो जैसे आपको ठीक लगे, जैसे ये मेरा दोनों मैंने कर दिया था फिर इन दोनों के ऊपर ले गया, तो ये भी हो जाएगा आपका इस तरीके से। हम रोलिंग करके भी ये काम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब जो ये ऑफसेट किया था ठीक है, अब जो ये ऑफसेट किया वो भी ठीक है, ठीक है, ओके। तो इस तरीके से हम जो है इसके काम करेंगे पूरा। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ तब तक, ठीक है। अब हमको इसकी देखो, अब जो है इम्पोर्टेंट काम करने जा रहा हूँ, उससे पहले जो मैं हाउसिंग बनाना चाह रहा हूँ, जो मेरा नीचे का इंसर्ट है, हम इसको लगाएंगे, बोल्ट कर देंगे नीचे, इससे सब बोल्ट हो जाएगी, ये स्ट्रिप लेके, दो स्ट्रिप लेके हम बोल्ट कर देंगे इसको, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई डाउट है, कैसे यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि मेन काम यहाँ से स्टार्ट होंगे। बेसिकली हम जो एंगल लेंगे इसमें 25 से ऊपर नहीं लेंगे, अगर फिंगर कैम लगा रहे हो तो, अभी जो मैं तरीका यूज कर रहे हो वहाँ भी हम 25 ही लेंगे, 25 से कम ही लेंगे, ठीक है। अगर 25 से ज़्यादा होगा तो आप हाइड्रोलिक लोगे या न्यूमेटिक लोगे, ये ध्यान रखना है। और जिसको भी ये फॉर्मूला निकलने का वीडियो आपको ट्यूटोरियल सही है, जो मेरा लास्ट वीडियो है पहले का मैंने वीडियो डाल रखा हो, 3-4 महीने पहले का वीडियो है, वो जाके देख ले, वहाँ सारा कैलकुलेशन मिल जाएंगे कैसे फिंगर कैलकुलेशन वगैरह निकालते हैं। कोई इशू नहीं, मैं इसमें भी दिखा दूंगा आपको, ठीक है। इसको मैं हाइड करके दिखा रहा हूँ, इस तरीके से आपका ये जो है ऊपर आगे पीछे होंगे, ठीक है।
नाउ विल टेक ए स्केच, मैं यहाँ पे स्केच लूंगा, देखो किस तरीके से करना है देख लो। तो मैं इस वाले प्लान को ही ले लूंगा क्योंकि यहाँ से मैं यहाँ तक ही बनाना है। तो मैं इसको तीन पार्ट में बना रहा हूँ, ध्यान से देखना इसको कैसे बना रहा हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से एक मैं रेक्टेंगल लूंगा, ठीक है, और इसको अप्रोक्सीमेटली लूंगा, ठीक है, 150 का लूंगा, और इसको कर लूंगा 50 का, ठीक है। और यहाँ पे जो राइट एंगल बन रहा है इसको मैं हाइड कर दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली इसको मैं हाइड कर दूंगा ऐसे, और इसको आप ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ जो है इसको मैं हटा दो, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है इसको बनाएंगे, और ये जो आगे निकल गया इसको हम ट्रिम कर देते हैं, बस इसको आप एक्सट्रूड कर दो नीचे तक। और यहाँ पे जो है थोड़ा गैप आ गया, हम इसको फिल कर लेते हैं। जो यहाँ पे इसको मैं एक्सटेंड कर देता हूँ अभी के लिए, ठीक है, इसको हम एक्सट्रूड कर लेते हैं नीचे तक। ये आप जो है मेजर कर लो, ठीक है। तो हम मेजर कर लेते हैं, और इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ इसके साथ, सॉरी अलग से करूंगा इसको सब्सट्रैक्ट। तो यहाँ पे इसको हम जो है सब्सट्रैक्ट कर देंगे अभी, इससे इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर दिया, क्लियर है, ठीक है। तो स्केच को मैं हाइड कर देता हूँ, और इसको जो है मैं थोड़ा अलग कलर में डाल दूंगा, थोड़ा इसको मैं डार्क कर दूंगा, जैसे ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको ग्रीन कलर में डाल लूंगा। अभी इसमें काम बाकी है, मैं दिखाता हूँ क्या क्या करना होगा आपको, ठीक है। तो बेसिकली मैंने ये बना लिया, ओके। अब इसके ऊपर जो प्लेट है वहां से हम एक अलग सा कंपोनेंट बनाएंगे, देखो इसको हम मैं दिखा देता हूँ इसको हाइड करके कैसा बना रहा हूँ इसको, वैसे इसको सॉलिड बॉडी ले लेते हैं, ठीक है। मैंने उल्टा कर लिया एक्सट्रूड जो है, मुझे इस बॉडी से, मुझे जो मुझे इस बॉडी है इस बॉडी से मुझे करना पड़ेगा इसको, तो मैंने उल्टा कर दिया था। अब ठीक है, अब देख पा रहे हो इस तरीके से करना है मुझे। अब दोस्तों इसमें देखो थोड़ा हम सैंपल लगाएंगे, बाद में लगाएंगे, उसके पहले हमको क्या बनाना है, देखो मैं बना देता हूँ, पहले स्केच बना देता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक स्केच बना लिया है, ठीक है, इस तरीके से इसके ऊपर स्केच बना लिया, फिर इसको मैं एक्सट्रूड कर दूंगा। बेसिकली इसको जो है मैं अप्रोक्सीमेटली जो है मैं इसको 20 mm की या 25 mm की एक्सट्रूड कर दूंगा, लेट्स से मुझे 20 mm करना है, ठीक है। तो हम 20 mm की एक्सट्रूड कर देंगे, और इसको मैं यूनिट कर दूंगा इसके साथ, ठीक है। इसके साथ फिर हम इसको चैम्फर लगा देंगे यहाँ पे, 10-10 का चैम्फर लगा दूंगा मैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ हटा ही देता हूँ, 10 mm का मैंने यहाँ पे चैम्फर लगा दिया, क्लियर। का लगाने का काम है, बताऊंगा क्यों लगाना जरूरी है। और दूसरी चीज़ें यहाँ पे मैं नीचे भी मैं स्लॉट बनाऊंगा, ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है ऊपर का प्लेट ले आता हूँ, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट के काम नहीं करता है, तो 3-4 बार एस्केप कर लो, कभी कभी काम नहीं करते। तो अभी आ गई, ठीक है। तो मैं इसको ले आता हूँ, और यहाँ से जो है इसको हम सब्सट्रैक्ट कर देंगे, मतलब जो इस प्लेट से इस ऑब्जेक्ट को मैं कर दूंगा सब्सट्रैक्ट, ठीक है। तो फिर यहाँ पे क्या करना है, जैसे आपने सब्सट्रैक्ट कर दिया यहाँ पे, तो हमको यहाँ पे जो ये स्लॉट बन गई, फिर हम यहाँ से ऊपर की बोल्ट बनाएंगे, ठीक है। तो पहले मैं देखूंगा कितने का मेरा स्पेस कितना बाकी है, पहले तो आपको ये देखना है आपका स्पेस कितना बाकी है, तो उसके बाद आप डिसाइड कर लोगे, ठीक है, इतना काफी है।
हम यहाँ से इसकी वोल्टिंग लगा देंगे, जिसको ये ऊपर की तरफ प्लेट लेके चले जाएंगे ये ब्लॉक को, ठीक है, वो बनाएंगे हम, ठीक है। तो इस तरीके से हो गई काम आपकी, और हम अभी इसकी काम करेंगे, दोनों की काम करेंगे। तो ऊपर की प्लेट को हाइट कर देता हूँ। अब मुझे नीचे की ब्लॉक बनाना है एक, तो हम यहाँ पे एक दो स्लॉट बनाएंगे, यहाँ पे भी दो स्लॉट रहेगा, ठीक है। तो स्लॉट क्यों रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं एक ऐसा चीज लगाने जा रहा हूँ जो आप देखोगे, देख पहले देख लो फिर हम बात करेंगे इसको क्या लगाने जा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो पहले मैं ये बना लेता हूँ, स्केच बना लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो मैं पहले जो है यहाँ पे एक स्केच ले लेता हूँ, ठीक है, फिर मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है इसमें, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे स्लॉट बना लिया मैंने, एक सा स्लॉट बनाऊंगा यहाँ पे, बेसिकली क्या काम आएंगे मैं दिखाऊंगा इसमें आपको। तो ये जो स्लॉट बनाए हैं कुछ इस हद तक आपको ले जाना है, इसको भी हम जो है 10 mm अप्रोक्सीमेटली या 15 mm का ले जाऊंगा मैं नीचे तक, और यहाँ पे इसको मैं फिलेट लगा दूंगा बेसिकली चारों तरफ, ठीक है। तो फिलेट लगा देंगे इसको भी, तो फिलेट 10 mm ज्यादा हो जाएंगे यहाँ पे, तो इसको मान लो 3 mm का मैं लगा दूंगा फिलेट, ठीक है। तो मैं इसमें 3 mm की ब्लेंड लगा लूंगा, ठीक है, 3 mm का मैंने यहाँ पे ब्लेंड लगा दिया है। तो देखो अभी क्या काम करने के लिए बनाया मैंने इसको, तो ये मैंने ब्लॉक बना दिया है 15x15 का, फिर यहाँ पे हम जो है इसके ऊपर, ठीक है। तो मैं अभी ये करूंगा नीचे वाली जो मेरा वो है, ठीक है, तो मैं इसको ले आता हूँ, फिर इसको मैं कर दूंगा सबस्ट्रेक यहाँ से। तो सबस्ट्रेक करने के बाद भी यहाँ पे आपको कुछ काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबस्ट्रेक कर दिया मैंने, अब इसको भी मैं हाइट कर देता हूँ। बेसिकली दोस्तों ये जो है इसको मैं थोड़ा सा ऑफसेट कर दूंगा, ठीक है। क्यों करूंगा देखो, क्लास में समझाऊंगा क्यों करूंगा, क्योंकि यहाँ पे मैं एक एक्सेलरेटर स्लॉट बना रहा हूँ एक, तो ठीक है। तो यहाँ पे एक ब्लेंड रह गई थी, जो मैंने ब्लेंड लगाया था एक साइड में ब्लेंड रह गई थी, तो यहाँ पे भी आपको ब्लेंड लगाना पड़ेगा इसके जगह में, ठीक है। तो ये ब्लेंड को मैंने लगा दिया यहाँ पे, इसको थोड़ा हम जो है ऑफसेट कर देंगे। तो ऑफसेट रीजन में टेंजेंट लूंगा यहाँ पे, टेंजेंट लेना है आपको भी, तो हम 2 का ऑफसेट ले रहे हैं, 2, ठीक है, पास, रिवर्स डायरेक्शन कर देता हूँ पास को मैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस जो फेस है आपको, इसको भी हम ऑफसेट कर देंगे। यहाँ पे मैं सिंगल फेस कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ जो है, ठीक है, इस तरीके से भी कर सकते हो, बट इस तरीके से हम नहीं करेंगे। करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन इसमें पावर नहीं, मतलब आपकी जो स्ट्रेंथ है वो स्ट्रेंथ जनरेट नहीं होगा। तो हम इसको थोड़ा अलग तरीके से करेंगे, ठीक है। तो अलग तरीके से कैसे करेंगे, यहाँ पे जो मेरा वो है, तो हम इसको ऐसे ले जाएंगे ऑलमोस्ट 35 mm तक, ठीक है। 20 mm जो है मैं ऐसे ले जाऊंगा इसको, क्योंकि मुझे यहाँ पे फंसाना है। तो इसको हम 34 का ले जाएंगे, और इसको हम ले जाएंगे 20 का अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। फिर इसको हम जो कर देंगे, ठीक है, तो इसको हम मिरर कर लेंगे यहाँ पे, फिर हम इसको काट देंगे, ठीक है। तो इसको हम रिवर्स डायरेक्शन कर देते हैं 15 mm की, फिर हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अब देखो क्यों करना है, इसमें भी कहानी है बहुत, ठीक है। कहानी ये है, अब दिखाएंगे आपको, बना के दिखाएंगे, बोलने से नहीं होगा, ये सब दिखाना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो इसको हम 5 का कर देते हैं। तो इस तरीके से मैंने 2 स्लॉट बना दिया है बेसिकली। तो हम उधर भी वही सेम स्लॉट बनाएंगे, उधर भी बनाएंगे हम सेम स्लॉट बनाएंगे उधर भी, ठीक है। तो मैं उधर भी सेम स्लॉट बना लेता हूँ, तब तक आप देखो क्या करना एक्चुअल में है, तब मैं जब तक स्लॉट बना दूँ, ठीक है फ्रेंड। तो हम बोथ साइड हमने बना दिया है, बोथ साइड देख लो, दोनों साइड हमने बना दिया है ना। तो हम जो है अभी आगे का काम करते हैं। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं तरीका बताने वाला हूँ, ठीक है। बहुत रेयरली यूज करते हैं और बहुत इफिशियंट कमांड है ये, ठीक है। तो देखो इसको कैसे बनाता हूँ। तो पहले, सबसे पहले जो है हम एक स्केच ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो स्केच ऐसे लेना है, कुछ इस तरीके से लेना है, ठीक है। तो देखो
ठीक है दोस्तों, तो हमने यहाँ पे एक स्केच ले लिया है। अब देखो क्या करना है, तो इसको मैं एक्सट्रूड कट कर दूंगा यहाँ पे जो स्केच है। ठीक है, तो इसको मैं कुछ अलग तरीके से करूँगा, ठीक है ना। तो इसको एक्सट्रूड कट करना, थोड़ा अलग तरीके से कट करना है, तो इसको मैं रिवर्स डायरेक्शन कर देता हूँ और इसको थोड़ा नीचे तक ले आओ। ठीक है, तो इसको मैंने यहाँ पे कट कर दिया है। सिमिलरली यहाँ पे भी जो मैंने कट किया है, तो मुझे यहाँ पे भी इसी तरीके से सेम कट करना है। ठीक है, तो हम जो है मिरर नहीं करेंगे। अब देखो इसका मुझे एक से मुझे सारी जगह ले जाना है, इसलिए मैं इसको मिरर नहीं करूँगा फिलहाल के लिए। ठीक है, तो मैं बॉडी को मिरर करके एक साथ इसको सब्ट्रैक्ट करूँगा। ठीक है, तो थोड़ा अलग तरीके से करेंगे। आप सोच रहे हैं क्या बना रहा हूँ मैं, देखते आओ आप। मैं इसमें बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे आपकी, ये बहुत तरीके से यूज करते हैं हम इसको। ठीक है, तो हम जो है इसको मिरर मार देंगे फिर। सबसे पहले मिरर कर दिया है, अब इसको सब्ट्रैक्ट कर दूंगा मैं, डन। सिमिलरली यहाँ पे भी आपको इसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दिया हूँ। ठीक है, अब दो इस तरीके से मैंने यहाँ पे जो मेरा स्लॉट था यहाँ पे मैंने वो चीज बना दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे बेसिकली क्या करना है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो मेरा स्लॉट का था, यहाँ पे मैं एक ऐसा इक्विपमेंट बनाऊंगा जो इसके साथ अटैच रहेंगे। जैसे ये ऊपर जाएंगे, ये यहाँ पे स्लाइड करेंगे, तो ये ऊपर जाएगा। जैसे इसको हम नीचे की तरफ ले आएंगे तो ये क्या आगे की तरफ ठकानेगा, और ऊपर की तरफ जाएंगे तो ये इसमें गैप बन जाएगा, तो ये आपका आगे पीछे कर देंगे इसको। तो बेसिक मेन तरीका यही है, देखो कैसे काम करेंगे, मैं लास्ट में दिखाऊंगा इसको, चला के दिखाऊंगा आपको। ठीक है, तो ये बना लेता हूँ सबसे पहले मैं। तो मैंने यहाँ पे स्केच बना लिया है, इसको मैं एग्जिट कर दिया और इसको मैं कर देता हूँ एक्सट्रूड। ठीक है ना, तो इसको सब्ट्रैक्ट नहीं करना है, सिंपली इसको एक्सट्रूड करना है आपको। डायरेक्शन वही, हम यहाँ पे कोई डायरेक्शन नहीं लेंगे, सीधा सा और इस तरीके से जाएंगे, जो आपकी जो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन होगा वही जाएंगे इसमें। तो आप ये वाली यूज कर लो, इसकी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हम ले जाएंगे इसको। इसको मुझे परपेंडिकुलर डायरेक्शन इसका लेना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा। बेसिकली यही है, जितना डिग्री का एंगल था उसके मुझे परपेंडिकुलर ले जाना है। तो अभी के लिए मैं इसको स्केच को सेव कर लेता हूँ फिलहाल के लिए। और यहाँ पे जो गैप देख रहा है, कितने का गैप देख रहा है मुझे देखना है, क्योंकि ये गैप कम होगा तो यहाँ पे हम लोग का एक बोल्ट भी आने वाला है। तो बेसिकली इसको मुझे चेक करना है कितने का है, ये कुछ 8 mm का है, बहुत कम है। तो इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लूंगा, 10 mm का रखूंगा। ठीक है, तो हम कुछ इसी तरीके से हम वो साइड 2-2 mm का आपको बढ़ा दो इसमें। ठीक है, तो हमने 2-2 mm बढ़ा दिया है, क्योंकि यहां पे जो है बहुत पतला लग रहा था, तो उसको 2-2 mm बढ़ाना पड़ा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं एक रफ स्केच लूंगा, फिर इसको मुझे परपेंडिकुलर इसका 90 डिग्री का एंगल बनाऊंगा स्केच के साथ, तभी मुझे यहाँ पे जो है इसको एक्सट्रूड करने का तरीका मिल पाएंगे। ठीक है, तो फिर मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट के दबा के जो मेरा ये है मैं इसको ले आऊंगा, और ये जो मेरा ये है इसको भी मैं ले आऊंगा। ठीक है, फिलहाल के लिए इसको हाइड कर लेते हैं और इसको मैं एक्सट्रूड कर दूंगा, इसको मैं एक्सट्रूड कर दूंगा, इसको ले आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कनेक्टेड कर्व ले लेता हूँ मैं, और फैक्टर में हम ये वाले ले लेंगे। ठीक है, सॉफ्टवेयर को हटा दो आप, तो ये कुछ आगे निकल गए, तो हम इसको पीछे कर देंगे, बाद में हम इसको सॉफ्टवेयर कर देंगे बेसिकली। ठीक है, तो इसको जो है हम कर देते हैं सॉफ्टवेयर यहाँ से, सॉरी मैंने उल्टा कर दिया। तो इसको आपको सॉफ्टवेयर करना है, मेन जो ये बॉडी बनाना है इसकी एक, तो हम इससे इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो ये जो है आपकी आ गया है,
और यहाँ पे जो हमने कीप टूल किया है इसको ऑन रखना है आपको, ठीक है। इसको हाइड कर देते हैं और ये जो बॉडी है इसको आपको करना है, अलग बॉडी है, इसको हम डाल देंगे लेयर पे, ठीक है। तो इसको मैं 100 पे डाल दिया और इसके स्केच को भी मैं 100 में डाल लूंगा, ठीक है। और बेसिकली अब करना ये है, हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा फिलेट लगा देंगे, मैं दिखाता हूँ आपको बना के, तीन एम एम का मैंने यहाँ पे फिलेट लगा दूंगा। और यहाँ पे अंदर से एक जो बोल्ट आएंगे, जो बोल्ट यहाँ पे स्क्रू निकल के आएंगे, तो मैं इसको बना के दिखाता हूँ आपको पहले। तो सबसे पहले जो है इसको मैं ऑफसेट कर दूंगा, ज्यादा थोड़ा अंदर चले जाए, 10 mm में 8 mm के ऑफसेट कर लूंगा मैं, जो इस जो मेरा वो हो उसके अंदर ये अंदर घुस जाए, ठीक है। दूसरी चीज मुझे यहाँ पे एक बोल्ट बनवाना है, ठीक है। कैसे बोल्ट बनवाना है ये आप देखो, यहाँ पे हम जो है एक बोल्ट बनाएंगे सबसे पहले, ठीक है। तो मैं इसको भी हाइड कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट आई करके हाइड कर सकते हो आप। बेसिकली इसको जो है ऑन कर लो, अदरवाइज आपको सेंटर नहीं मिल पाएंगे। तो यहाँ पे एक जो है हम बोल बनाएंगे 6 का, ठीक है। अब इसको मैं एक्सट्रूड कर देता हूँ, डायरेक्शन फैक्टर मेरा ये हो जाएगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा हम आगे की तरह बढ़ा देंगे। अब एक्चुअली आपको समझ नहीं आ रहा, मुझे बताया है, मैं इसको आपको समझाऊंगा किस क्या मैं बना रहा हूँ, एक्चुअल में है क्या चीज़ है ये, ठीक है ना। तो इसको भी मैं थोड़ा अलग कलर में डाल दूंगा, नहीं तो आप कन्फ्यूज होंगे। इसको मैं कर देता हूँ ये वाले कलर में, ठीक है। और यहाँ पे हम जो है इसको हम कर देते हैं एक्सट्रूड। अब इसके अंदर के सिलेक्ट करने के लिए मैं इसको हाइड नहीं किया हूँ, बाकी का स्केच को मैंने हाइड कर दिया, इसको मैं 10 का कर लेता हूँ और इसको मैं कर दूंगा ऑफसेट इस तरीके से, 10 का नहीं, इसको मैं कर दूंगा 8 का। 8 का क्यों कर रहे हो आप लोग पूछोगे, तो बताऊंगा मैं 8 का क्यों कर रहा हूँ। अब दोनों को मुझे करना है यूनिट, ठीक है। और इसको मैं कर दूंगा यहाँ से सब्ट्रैक्ट, अगर ऐसे आपको सिलेक्ट नहीं हो रहा है तो राइट क्लिक करके सिलेक्ट फ्रॉम द लिस्ट ऑन कर लो, ठीक है। इस तरीके से आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इससे हम इसको पहले सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। कीप टूल हमेशा ऑन कर दो इसमें जब भी ऐसे काम करो। फिर उसके बाद जो है इसको हम कर लेंगे ऑफसेट, ठीक है। वीडियो लंबा हो रहा है, बट आपको देखना ये है कि ये आपको कितना काम आ रहा है, ठीक है ना। तो अब इसके ऊपर जो है हम फिर स्केच लेके बोल्ट बना लेंगे, तब तक मैं वीडियो को पॉज कर लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने एक बोल्ट बना लिया यहाँ पे इस तरीके से। फिर जो है हम इसकी जो अंदर वाले जो मेरा ब्लॉक है, मैं ब्लॉक को ऑन करूंगा अभी, ठीक है। देख पा रहे हो इस तरीके से, ठीक है। तो इस ब्लॉक को ले आता हूं मैं, और जो ये अंदर जो गया है इसको हम कर देंगे सब्सट्रैक्ट, इससे हम इसको कर देंगे सब्सट्रैक्ट, ठीक है। कीप टूल को ऑन करना है, ठीक है। और यहाँ पे जो बोल्ट है उसको भी हम कर देंगे सब्सट्रैक्ट कीप टूल को ऑन करके, ठीक है। ये आप देख रहे हो, ठीक है। इस तरीके से हम जो है इसकी बोल्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो हम जो अभी ये लाइन का हम लोग को जरूरत है नहीं, हम इस लाइन को हम हाइड कर देंगे बाद में। तो सबसे पहले इसको मैं कर दूंगा मिरर, दोनों पार्ट को मैं कर दूंगा मिरर, ठीक है। सबको मैं ऑन ले आता हूँ पहले, तो एक बार मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से मैं कर रहा हूँ ये, ठीक है। इस तरीके से ये अंदर रह जाएगी आपकी। तो मैं सबसे पहले इसको मिरर करके सेम ऑपरेशन में कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या करना है फिर, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने बोल्ट लगा दिया, आप देख लो इस तरीके से ये बोल्ट लग जाएगा यहाँ पे भी। तो बेसिकली ये जैसे ऊपर जाएंगे ये पार्ट जो है बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। देखो किस तरीके से होता है ये भी, ठीक है दोस्तों।
तो बेसिकली इसकी जो कॉन्सेप्ट है आप देख लो, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो जैसे मैं इस ऊपर का प्लेट जो है इसके साथ अलाइन है, तो ऊपर का प्लेट जैसे आपकी मूविंग मूव करेंगे, जैसे ऊपर का प्लेट इधर की साइड चले जाएंगे, है ना, आप देखोगे इसको, तो जैसे मैं इसको ऊपर की साइड ले गया, जैसे ऊपर चला गया, तो ये प्लेट भी इसके साथ लगा हुआ है, तो ये प्लेट भी क्या हो जाएंगे, इधर की साइड मूव कर लेंगे। देख पा रहे हो, यहाँ पे ऐसे मूव करेंगे एज इट इज, तो यह क्या हो गई, गैप हो गई, तो ये एज ए स्प्लिट के काम करेंगे। तो ये एक तरीका हो गया आजकल जो अच्छी कंपनी में, जो रिप्यूटेड कंपनी है, बहुत ज्यादा यूज हो रहा है ये तरीका भी। तो मैं चाह रहा था आपको ये तरीका बताऊं, तो इस तरीके से जो है ये काम करेंगे। आई गेस आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो में कुछ नया मिले तो वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो है काम करेंगे। तो मैं बाकी का हाउसिंग बनाता हूँ अभी, और इसमें आपको गेटिंग वेटिंग बनाना भी सिखाता हूँ। स्प्लिट में उनका कॉन्सेप्ट जो है आप समझ गए होंगे, आई गेस आपको समझ गए होंगे ये तरीका, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पे जो है बोल्ट बना लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो बोल्ट बना लिया मैंने, तो इन दोनों से हम इसको कर देंगे सब्सट्रैक्ट, ठीक है। तो इससे भी आप आपको सब्सट्रैक्ट कर दो जितना भी है, हम इसको जो कर देंगे, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी हम कर देंगे इसको भी। देखो मैं कर क्या रहा हूं, ठीक है। अब जो आपकी जो बीच में रह गया है, हम इसको जो है अलग से हम लेयर में डाल लेंगे इसको, डन, क्योंकि ये आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इसको लेयर में डाल लो, तो बेसिकली आपका जो ये ऑब्जेक्ट है, तो आप देख पा रहे हो इस तरीके से जो है हम इसको बनाएंगे, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम जो है अभी जो है कूलिंग चैनल के काम करेंगे, ठीक है, फिर हम गेटिंग के काम करेंगे। तो सबसे पहले मैं कूलिंग का काम करूंगा। तो कूलिंग चैनल कैसे बनाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं कूलिंग जो है कुछ अलग तरीके से बनाऊंगा इसमें। तो जो मेरा ये दो कैविटी प्लेट है, हम इसको कैविटी पार्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया, इसलिए हम स्प्लिट मोल्ड बोले, मैं पहले स्टार्टिंग में आपको बोल रखा हूँ, ठीक है। इसके दोनों प्लेट में हम कूलिंग लगाएंगे, तो देखो मैं किस तरीके से कूलिंग लगाता हूँ इसमें, ठीक है। तो जिसको भी कूलिंग का वीडियो देखना है वो मेरा जाके एक खास कर एक गूगल पे सेम डिजाइन कूलिंग चैनल इंजेक्शन मोल्ड, तो वहां पे मिल जाएंगे कूलिंग कैसे करते हैं। तो मैं इसमें आपको डायरेक्ट लगा के दिखाऊंगा कूलिंग कैसे लगाना है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ कूलिंग लगा दिया, देख रहा हूँ मैं किस तरीके से कूलिंग लगा रहा हूँ। तो इस तरीके से मैं कूलिंग लगाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये मेरा एक्चुअली क्या है, पिन है, और ये मैंने चैनल है जो मैं काटूंगा इसको। तो ये मेरा पिन है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना क्या होता है, ठीक है। तो हम इसको जो है यहाँ पे सब्सट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो मैं इसको भी रहने दूंगा, उसको भी रहने दूंगा, दोनों को मैं रहने दूंगा, ठीक है। तो इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर दिया, कीप टूल कर दूंगा। फिर उसके बाद जो है मैं दोनों को ले आता हूँ, ठीक है। और ये यहाँ पे एज इट इज रहेंगे, क्योंकि ये यहाँ पे इसके अंदर काम करेंगे, तो यहाँ पे फिट हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा कूलिंग काम करेंगे, ठीक है। तो मैं इसको मिरर कर दूंगा अभी फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे जाके मैं मिरर ज्योमेट्री करके, तो आप जहाँ पे किसी कैविटी को स्प्लिट करते हो तो किस तरीके से कूलिंग करना है, आप आई थिंक आपको अंदाजा हो गया होगा, तो आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, ठीक है। तो देखो यार दोस्तों, एक दो घंटे में वीडियो में ना सब कुछ कवर नहीं हो पाता है, कि बहुत कुछ चीजें जो है आपको करना पड़ता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कुछ कुछ चीजें जो है आपको तरीका बता दे रहा हूँ, जैसे आप कहीं पर कोई प्रॉब्लम होगा तो फंसोगे तो वहां से निकल जाओगे, ठीक है। तो मैं वो तरीका आपको बता दे रहा हूँ। तो सब कुछ चीजें नहीं हो पाते बारीक वीडियो में, तो मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि मैं आपको जितना हो सके मैं कवर कर दूँ वीडियो में, ठीक है। तो आपको कूलिंग चैनल किस तरीके से बनाता है, जहाँ पे स्प्लिट मोल्ड है आपको आई गेस क्लियर हो गया होगा, और स्प्लिट मोल्ड कैसे काम करते हैं वहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। अगर एंगुलर पिन के साथ मैं बनाऊँ तो वो भी बना दूंगा, ठीक है। वो भी मेरे पास है, मैं ऑलरेडी काम कर चुका हूँ एंगुलर पिन लेके भी, तो वो भी मैं शेयर कर दूंगा। अगर नया नया वीडियो आपको सीखना है तो वहाँ पे आप कमेंट करो, अगर रेस्पॉन्स सही मिलेंगे तो मैं डेफिनेटली बना लूंगा, कोई दिक्कत नहीं मुझे, ठीक है। बेसिकली फ्री रहने के टाइम होते हैं, अभी थोड़ा ऑफ चल रहा है, लॉकडाउन वगैरह चल रहा है, थोड़ा फ्री हूँ मैं, इसलिए आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है इसको बनाएंगे कूलिंग चैनल। अब हम करते हैं इसकी गेटिंग के काम करते हैं। अब गेटिंग में कैसे बनाता है देखो, तो बेसिकली इसको भी गेटिंग देखना है वो जाके देख सकते हैं गेटिंग में कैसे काम किया, गेटिंग में ऑलरेडी मेरा काम हो रहा है गेटिंग पे, ठीक है, वो जाके वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैंने गेटिंग बना दिया यहाँ पे, इसको भी मैं एक्सप्लोर करके दिया हूँ। तो यहाँ पे इस तरीके से मैं नीचे लगाऊंगा गेटिंग थोड़ा, तो इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ से इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ,
ठीक है। तो सिमिलरली मुझे यहाँ पे भी इसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा जो मेरा प्लेट आएंगे, है ना। तो यहाँ पे भी इस प्लेट को भी मैं अगर दूंगा, अब फिर मैं लोकेटिंग रिंग वगैरह लगाऊंगा, ठीक है। तो रिंग भी लगाऊंगा, कैसे रिंग लगाना है, छोटी लोकेटिंग रिंग वगैरह कैसे लगाना है, गाइड बुश कैसे लगाना है वो भी दिखाऊंगा इसमें, ठीक है। कहाँ पे लगाना है तो वो भी आप देख लो। तो मैं इसको लाया अभी गाइड, मैं अभी इसकी गाइड बुश बनाता हूँ। तो गाइड बुश ऑलरेडी मैंने बना दिया है, अब स्प्रू बुश लगाऊंगा इसके ऊपर, कैसे स्प्रू बुश लगाना है वो देख लो आप, ठीक है। तो अभी इसको मैं सॉफ्ट कर दिया बोथ साइड में ही, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने स्प्रू बुश लगा दिया है, ठीक है, देख पा रहे हो यहाँ पे मैंने स्प्रू बुश भी लगा दिया। तो मैं थोड़ा अलग तरीके से लगाया स्प्रू बुश को, ठीक है। अब जो मेरा स्केच है, सारे फाइल को मैं ले आता हूँ एक बार, तो इसको मैं फिर सब्सट्रैक्ट कर दूंगा। अब आप बोलोगे दोस्त सर आपने यहाँ पे क्यों लगाया, ऊपर की प्लेट से क्यों लगाया आपने, ठीक है। तो मैं ऊपर की जो मैं टॉप प्लेट है वहां से भी लगा सकता था, बट मैं यहाँ पे लगा हूँ, ठीक है। वो भी लगा सकते हो, कुछ कुछ रेयर केस में आप यूज कर सकते हो, ऐसे कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसको मैं फिर कर देता हूँ सब्सट्रैक्ट और इसको मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा हम देसी तरीके से बना रहे इसको, देख पा रहे हो इस तरीके से हमने ऊपर की तरफ से लगा दिया इसको। बेसिकली एक ऐसा भी कर सकते हो, इसको आप ऊपर ले जाओ, आप जो ऊपर की प्लेट है उसके साथ भी लगा सकते हो। अगर ऐसे लगाना है तो मैं ऐसे लगा देता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं, आपको वैसे लगा देता हूँ मैं। टॉप प्लेट के साथ जो है इसको मैं लगा देता हूँ, देख लो वैसे लगाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं पूरी इसकी हाउसिंग बना लेता पहले, तो पहले इसकी सब्सट्रैक्ट जो है हटा देता हूँ मैं, ठीक है। तो ऊपर का प्लेट बना लेना है आपको, ठीक है। ऊपर का टॉप प्लेट आएंगे, फिर आपकी दो स्पेसर ब्लॉक आ जाएंगे, फिर एक प्लेट रिटर्नर, फिर बॉटम प्लेट आ जाएंगे आपको। तो इस तरीके से जो है, इस तरीके से जो है आप पूरा बनाओगे, ये ऊपर तक आ जाएंगे। अगर जैसे भी चाहो, अगर मैं डायरेक्ट बनाना चाहता हूँ तो डायरेक्ट बना सकता हूँ, जैसे मैंने आपको पहले जो मैंने वीडियो दिखाया था, मैंने पार्ट दिखाया था, उसमें मैंने डायरेक्ट बनाया था, यहाँ से बनाया था। तो तरीका होता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको बनाना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप बना सकते हो जैसे भी आपको चाहे। तो मैंने कूलिंग वूलिंग लगाना भी बता दिया आपको ऑलरेडी, मैं कूलिंग के ऊपर अलग से वीडियो बना रखा हूँ, वहाँ पे जाओ आप कूलिंग देख लो कैसे कूलिंग चैनल बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी मैंने आपको दिखा दिया, फिर रिजेक्टर पे पिन वगैरह लगाना भी एक वीडियो में दिखा रखा हूँ। तो मेरा जितना भी मोल्ड डिजाइन का वीडियो है अच्छे से देख लो यार, ठीक है ना। तो बेसिकली यही कॉन्सेप्ट था, ठीक है ना। स्प्लिट मोल्ड ऐसे ही होते हैं, तो आप देखो कैसे काम करना है, स्प्लिट मोल्ड में क्या क्या होता है तो आपको देखना है। और मैं इसमें स्प्लिट मोल्ड में आपको क्या, किसको क्या बोलता है, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। बेसिकली जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ, फिर मैंने जो फोटो है मेरा, जिसको हम एंगुलर पिन बोलते हैं, इसको हम लॉकिंग ब्लॉक बनाया, जो मैंने ग्रीन कलर का जो मैंने ब्लॉक बनाया था, हम इसको लॉकिंग ब्लॉक बोलेंगे। और ये इसका आपका साइड स्लाइड कोर होता है, जो आपकी आगे पीछे होता है ना। तो स्लाइड कोर में हमने इसमें दो पार्ट में डिवाइड किया था स्लाइड कोर को, तो यहाँ पे थोड़ा तरीका अलग हो गया है। और इसको जो हम लोग क्या बोलते हैं, रेल बोलते हैं, ठीक है, गाइड रेल बोलते हैं, या हम लोग इसको वो क्या बोलेंगे, स्लाइडर रेल भी बोलते हैं इसको। तो हमने साइड में जो रेल लगाया इसको, तो स्प्लिट मोल्ड में थोड़ा अलग हो जाता है, जो यहाँ पे स्लाइड कोर है वो दो हो जाता है, दो मैंने दो पार्ट में दिखाया था आपको, कभी कभी तीन भी होते, कभी कभी चार भी होता है, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो उस केस में अलग हो जाता है। तो फिर यहाँ पे आपने देख के आई गेस आपको आइडिया हो गया होगा, लॉकिंग जो मेरा लॉकिंग ब्लॉक है, तो जो मेरा लॉकिंग ब्लॉक होगी, जो मेरा लॉकिंग ब्लॉक होगी, लॉकिंग ब्लॉक मेरा ये वाला लॉकिंग ब्लॉक होगी, जो हम इसको लॉक करते हैं ऊपर से, इसलिए हमको इसको लॉकिंग ब्लॉक बनाते हैं, ठीक है, बोलते हैं। और जो मेरा साइड स्लाइडर कोर होगी, स्लाइडर कोर में हम इसको ये बोलेंगे, जो ये मेरा दोनों है ना, ये और इधर में था, दोनों इसको हम बोलेंगे स्लाइडर कोर बोलेंगे, ठीक है। और इंसर्ट इसमें था नहीं, इंसर्ट में क्या आएंगे, जो इंसर्ट पार्ट है, जो आपके पार्ट है उसमें पार्ट रहेंगे, इसके लिए अलग से ब्लॉक जो लगाते हैं वो बेसिकली स्लाइडर केस में लगाते हैं, इसमें स्प्लिट मोल्ड है, ठीक है। और जो मेरा ये स्लाइडर गाइड रेल है, जो हम गाइड रेल भी बोलते हैं उसको, तो मेरा ये जो दोनों हो गई, तो ये गाइड रेल के काम करेंगे इसमें। तो बेसिकली कॉन्सेप्ट इतना ही था इसकी, इसको थोड़ा अच्छे से देखोगे तो आप समझ जाओगे। देखो हम इसको थोड़ा ओएस भी बोलते हैं, गाइड पिन होगी, स्लाइडर बॉडी होगी, फॉर्मिंग सर्फेस होगी, ये जो है स्लाइडर में आती है। और यहाँ पे अलग से एक वेयर प्लेट बनती है, वेयर प्लेट क्यों बनती है, जहाँ पे बार बार जो है यहाँ पे क्या होता है, फ्रिक्शन सा होती है, मतलब बार बार जो यहाँ पे आके ब्लॉक यहाँ मारते हैं, तो इसमें क्या हुआ, एक वर्क प्लेट लगाते हैं हम। अगर लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो, बेसिकली स्लाइडर वगैरह में लगाते हैं, मैं इसमें नहीं लगा रखा हूँ, वहाँ पे स्लाइडर बनाते हैं वहाँ पे मैं लगाता हूँ। तो आगे वीडियो में बनाऊंगा स्लाइडर लिप्टर के ऊपर, अगर आप लोग अच्छे रेस्पॉन्स दोगे तो मैं उस केस में स्लाइडर लिप्टर वगैरह में भी बना लूंगा, अगर आप लोग के रेस्पॉन्स अच्छा आएंगे तो मैं वो बना लूंगा, ठीक है। तो देख लो, बाकी अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो वहाँ पे। तो जिसको भी पूरा मोल्ड चाहिए, पूरा मोल्ड चाहिए, वो अपना अपना मेल आईडी डाल दे। और स्प्लिट मोल्ड की अगर एंगल पिन वगैरह की कैलकुलेशन निकालना है, बहुत टफ नहीं है, वो मैं शेयर कर दूंगा आप लोग के साथ, कुछ थ्योरी है, एक देर पेज की थ्योरी है, वो मैं शेयर आपके साथ शेयर कर दूंगा। और जिसको भी पेज प्लेस लाना है वो मेरे से डायरेक्ट में व्हाट्सअप कर सकते हैं, डायरेक्ट से मेरे से जुड़ सकते हैं,
और प्लीज जिसको नहीं लेना है टाइम प्लस के लिए प्लीज मुझे फोन ना करे, कोई मैसेज ना करे टाइम प्लस के लिए, और जिसको क्लास लेना है पेड क्लास तभी फोन करे, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे मैसेज आता है, मैं इतना रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। तो देख लो इतना ही है, अगर कोई डाउट है तो आप डायरेक्ट पूछ सकते हो, मेरे से जुड़ सकते हो, और मेरा इंस्टाग्राम में CIM डिजाइन करके है, वहाँ पे भी आप डायरेक्ट मेरे को जो भी मेरे से डायरेक्ट मैसेज करना चाहते हैं वो मेरे इंस्टाग्राम में DM करे डायरेक्ट, वहाँ पे आप जाके मैसेज कर सकते हो, व्हाट्सएप में ना करे, जो पेड क्लास लेना चाहता है वो व्हाट्सएप करे, ठीक है, इट्स रिक्वेस्ट। तो ऑलरेडी बहुत कॉन्टेक्ट हो गया है, बहुत सारा मैसेज आता है मेरे पास, तो मैं इतने मैसेज को रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। तो देख लो इतना ही रहेगा, कोई अगर डाउट है तो पूछ सकते हो, और अपना अपना मेल आईडी इसमें डाल दे आप लोग, ठीक है ना। I hope you have cleared your doubts in split mold design. Now you are able to design the split mold. If you have enjoyed this tutorial, make sure that you have subscribed my channel and press the bell icon for further notification. If you want for advanced module for training in mold design, you can directly contact me on my WhatsApp number. And those who want PDF file with the calculation, drop your email ID at the comment bar. So that's all for today. I hope you've enjoyed. Take care. Jai Hind.